बहुत से लोग क्या करते हैं कि वो खाना खाने के बाद ज़बरदस्ती डकार लेने की कोशिश करते हैं कि इस तरह से उनकी हवा खारिज हो जाएगी और वो हल्का फुल्का महसूस करेंगे। इसके साथ साथ वो सोडा ड्रिंक्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लेमनेड जैसे ड्रिंक्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं ताकि उनको डकार आए और उनका खाना हज़म हो जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सारे फैक्टर्स आपकी बीमारी में मज़ीद इजाफा करते हैं। डकार के इलाज में अजवाइन बहुत मुफीद है। बहुत सी अद्वियात में इसके एक्टिव कंपाउंड्स का इस्तेमाल भी किया जाता है, इसीलिए आपको चाहिए कि आप अपनी खुराक में अजवाइन को ज़रूर शामिल करें। आप हर रोज़ खाना खाने से पहले थोड़ा हाफ टी स्पून अजवाइन अगर ले लें पानी के साथ तो वो काफ़ी हद तक आपके मसले को कम कर देगी। इसके अलावा आप स्क्वंजिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खाना खाने के दौरान 1 गिलास पानी में थोड़ा सा लीमू, थोड़ी सी शक्कर और थोड़ा सा नमक डाल के आप उसका